हेलो, वेलकम गाइस। आज का जो वीडियो है वो है लैपटॉप या डेस्कटॉप का हम लोग रैम कैसे बढ़ा सकते हैं। वो उस चीज़ को सपोर्ट करता है या नहीं करता है। जैसे मैं अभी आपको दिखा देता हूँ मेरे लैपटॉप में ये देखिए आप, जो रैम है वो 8 GB है और अभी हम लोग इसको बढ़ा के 16 GB करने वाले हैं। तो मैं सिस्टम को ऑफ कर देता हूँ। ये सिस्टम ऑफ हो गया है। और ये हमारी रैम है। सैमसंग के लिए मैंने ये 8 GB रैम है, मेड इन कोरिया। और ये मैंने न्यू परचेज़ की है 2022 में ही। अभी पिछले महीने ही परचेज़ की थी। और ये आप किसी भी उसमें बढ़ा सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि, लेकिन हाँ वो सिस्टम आपका सपोर्ट करता होना चाहिए उसी चीज़ को। ये हमारी दूसरी रैम है जो फ़िलहाल इसके अंदर 8 GB है और ये दूसरा स्लॉट है। हम लोग इसमें 8 GB की दो ही रैम डाल सकते हैं। इससे ऊपर ये सिस्टम सपोर्ट नहीं करेगा। और इसको डालने का बिल्कुल सिंपल तरीका है। ये देखिए, इसको जैसे मैं कर रहा था वैसे नहीं करना है बिल्कुल भी। इसको आप जैसे ही अंदर पूरा लगाएंगे ये ऑटोमेटिक फिल हो जाएगी इसके अंदर। इसके बाद हमें इसको और हमारी बैटरी वापस लगा देंगे। उसके बाद जैसे ही हम ऑन करते हैं ये हमारा सिस्टम ऑन हो गया है। जैसे ही हम लोग रैम अपग्रेड करते हैं तो डिस्प्ले आने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है।
अगर मैं अभी आप लोगों को अपना रैम दिखाऊं, मैं अभी आप लोग रैम दिखाता हूँ इसके अंदर। ये हमारा सिस्टम, ये देखिए 16 GB रैम हो गया है इसके अंदर। ये एक सिंपल तरीका है बिल्कुल रैम को बढ़ाने का। ये सिस्टम इससे ऊपर सपोर्ट नहीं करेगा। अगर हम लोग इसमें चाहें कि और ऊपर लगा दें रैम तो नहीं लगा पाएंगे। ये हमारा ऑफ हो गया। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें।